से ही आप किसी तरीके से परचेज़ कर सकते हैं और अपने परिवार की छोटी मोटी समस्याओं को आप ऐसे ही छूमंतर कर सकते हैं। आप सबसे मैं कहना चाहूँगी कि ये 5 प्रकार की तुलसी कार हमें कहाँ-कहाँ किस-किस तरीके से फ़ायदा पहुँचाता है आप भी जान लीजिए। जैसे कि सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार में हमें ये तुरंत की तुरंत राहत देता है। पेट में गैस की भी समस्या है, वात पित्त की भी समस्या है, तो ये पंचतुलसी भी बहुत कारगर होती है। अगर किसी को खांसी आ रहा है, आसपास कुछ भी व्यवस्थाएं समझ में नहीं आ रही है, तो आप गर्म पानी में 5 बूंद 10 बूंद पंचतुलसी डाल के भी आप पी सकते हैं। तुरंत के तुरंत आपको लाभ मिल जाएगा। साथियों, आजकल हर लोग बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि अगर उनके सामने कोई बंदा छींकता है, उनको एलर्जी की इतनी ज़्यादा समस्या होती है कि वो उनके सामने कोई एलर्जेटिक बंदा बैठा होता है तो वो तुरंत के तुरंत उसके शिकार हो जाते हैं। तो अगर आप सब पंचतुलसी यूज़ कर रहे हैं तो आप विश्वास मानिए, आपके सामने कोई छींकता भी रहेगा, खांसता भी रहेगा तो आपको इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये इतनी गुणवत्ता छिपाया हुआ है अपने अंदर ये पंचतुलसी। तो साथियों, जेएमवीडी का पंचतुलसी लीजिए, यूज़ करिए और उन्हें भी प्रेफर करिए जो जल्दी बीमार होते हैं या ठंडियों से अपना बचाव करके रखना चाहते हैं सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ, तो आप 5 बूंद ज़रूर ही लीजिए। है बहुत छोटी सी लेकिन गुणवत्ता भरपूर है। एक इंसान यूज़ करता है तो एक पंचतुलसी 3 से लेकर 6 महीने चलती। आप ही बताइए, हमारे एक दिन का खर्चा 200-400 रुपए से कम नहीं होता है, लेकिन यही 200-400 की पंचतुलसी सुबह से लेकर शाम तक अगर हम यूज़ करते हैं और कम से कम 4 से 5 महीने यूज़ करते हैं, तो आप ही बताइए फ़ायदे की बात है कि नुकसान की? है ना बात फ़ायदे की? तो बिल्कुल आप सब पंचतुलसी लीजिए, यूज़ करिए। ठंडी से, जुकाम से, बुखार से, एलर्जी से, और यहाँ तक कि अगर आपके कानों में भी दर्द हो रहा है, आपको कुछ समझ में नहीं आया, तो जिसको कानों में कोई वैसी बीमारी नहीं हो जो कि क्रिटिकल हो, तो वो इसे कानों में भी डाल सकता है। ठीक है, दांत में भी दर्द हो रहा है तो आप दांतों में भी लगा सकता है और तुरंत के तुरंत आपको आराम भी मिल सकता है। कैसे करना है, चाहे तो आप कॉटन पे लेके दांत के उस पार्ट पे दबा लें जहाँ पे आपको दर्द हो रहा है, या फिर आप डायरेक्टली 2 बूंद उस जगह पे ही डाल दें जहाँ पे आपके दांतों में दिक्कत है। छोटी सी पंचतुलसी है, भरपूर गुणवत्ता वाली। अगर आप जल जाते हैं तो इसका लेप लगाने से भी आपको बहुत राहत मिलेगा तुरंत के तुरंत ही। और अगर कहीं चोट लग गया है, छोटा मोटा चोट लग गया है, ब्लड बहुत ज़्यादा निकल रहा है, तो आप पंचतुलसी डाल के वहाँ पे उसे स्टॉप भी कर सकते हैं। साथियों, ये छोटी सी चीज़ है, बड़ी गुणवत्ता लिए हुए इसे आप